KTM की मोस्ट अवेटेड बाइक KTM 390 एडवेंचर R फाइनली इंडिया में लॉन्च हो चुकी है और इसकी कुछ हाइलाइटिंग चीजें मैं आपको बताना चाहूंगा अंडर 60 सेकंड। सबसे पहले तो इसमें आपको एक लॉन्ग ट्रैवल सस्पेंशन देखने मिल जाएगा जो कि है WP के एपेक्स सस्पेंशन विद 230 mm ट्रैवल ऑन बोथ एंड्स। इसका मतलब ये है कि जो इसका फ्रंट फोक है उसमें आपको कंप्रेशन और रिबाउंड दोनों ही मोमेंट्स देखने मिल जाएगी और जो इसका रेयर मोनोशॉक है वो ऑलरेडी प्री लोड एडजस्टेबल है। सेकंड हाईलाइट की बात करो जो मुझे पर्सनली थोड़ा बहुत डिसएडवांटेज लगता है वो इसके बड़े ट्यूब्ड टायर्स। अब जो इसका फ्रंट टायर है वो 21 इंच का है और जो इसका रेयर टायर है वो 18 इंच का है और KTM का ऐसा कहना है कि ये जो सेटअप है जब भी आप ऑफ रोडिंग करोगे तो जो इंपैक्ट होगा उसे बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब करेगा, बट इसमें पंचर होने की बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज है। और जो थर्ड हाईलाइटिंग चीज मुझे लगी वो है इसका वेट। इसका कर्व वेट है 183 kg। एक और अच्छी हाईलाइटिंग चीज है इसका हाई ग्राउंड क्लियरेंस। मतलब अब इस बाइक में आपको 272 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगा जो कि बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा आपको छोटे मोटे ऑब्स्टेकल पार करने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई और अगर आप भी इस बाइक को लेने के लिए रुके हो तो प्लीज आप कमेंट्स में बता देना कि आप ये बाइक कब लेने वाले हो। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन गाइस, बाय बाय।